खांसी का आयुर्वेदिक इलाज। सरसों का तेल और सेंधा नमक खांसी को जड़ से ठीक कर सकते हैं। ये एक आसान और घरेलू नुस्खा है। बस थोड़ा सा सरसों का तेल गरम करो, उसमें थोड़ा सेंधा नमक मिलाओ और धीरे से अपनी छाती पर रगड़ो। ये एक पुराना आयुर्वेदिक नुस्खा है जो बलगम को ढीला करने में मदद करता है और जिद्दी खांसी को तेजी से ठीक करता है। अगली बार जब आप बीमार महसूस करें तो इसे आजमाएं। कभी कभी दादी माँ के नुस्खे सच में काम करते हैं। क्या आपने इसे पहले आजमाया है?